जो चकोराव गुरु जी वाल देख रही है तो गुरु जी तो उपदेश होना चाहती है संगत की इच्छा जान के गुरु जी ने कहा कि जो कोई मेरा सिख कहा है मुक्ति चाहता है वो महापुरखा की सेवा बच्चे अपनी सोच जोड़ के रखे हंकार का त्यागुग पहले युगावान कठन जप तप करने की लड़ नहीं मां की सेवा सारे तीर्थ जबा तो भी उपर है इसका बहुत ज्यादा है तो श्रद्धा सेवा करते हैं मार जाते पाया मान वो मुक्त हो जाते हैं चारे पदार्थ प्राप्त कर लेते हैं सेवा करता होया होर का त्याग करे सेवा को बिना भगती नहीं होंगी भक्ति तो बिना ज्ञान नहीं हूँ ज्ञान को बिना मुक्ति नहीं, तो नहीं मिलती इस करके गुरु जी की सेवा सब तो उत्तम है जो संगत की सेवा करते हैं वो तो मैं बहुत प्यारे लगते हैं भोजन तैयार करके गुरसिखा छकावे उन्होंने पुठी चापी करे सुंदर वस्त्र उन्होंने भेंट करे उन्हों के पुराने वस्त्रा धोए तो उन्होंने रह एक मंदिर बना के उन्होंने भेट करे तो सेवा करता होदार दा, हो सकता है कुछ छड़ना पैना है कुछ अपना पैना है गुरु जी ने कहा एक आदमी जो पंछियों की बहुत सेवा करता अपने मुकाम से पंछियों रखता सही चोगा रखता स पंछी आके चोगा चुगते स बहुत खुश होंगे सन एक दिन ये पक्षी हंस को गए तो इसकी सेवा बारे सारी गल दसी हंस नाल उसके घर ले आए पर हंस ना पानी पीता ना चोगा चुकता ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਧੁਖੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਸਨੇ ਨਾ ਕੁਝ ਖਾਦਾ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਹੰਸ ਹੈ ਇਹ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਮੋਤੀ ਖਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਕੁਝ ਮੋਤੀ ਤੇ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਔਠੇ ਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਅੰਦਰੋਂ ਉਹਨੇ ਬਿਲਾ ਮੋਤੀ ਖਾਲੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਉਸਦੇ ਗੁੱਠੇ ਉੱਤੋਂ ਦੋ ਕੀਮਤੀ ਲਾਲ

निर्माण निर्णय शक्ति रखते हैं समर्था ताकत रखते हैं इन्हों की सेवा करके सब कुछ प्राप्त हो जाता है भाई फारो जी सब तो वीडी गई हंस जेच के झूठ का नस्तारा करने वाले हैं। इस करके गुरु का जरा सिख है वो हंस वर्गा होना चाह हंस की प्रीति वर्गा होना चाहिए मार्ज कई जी को आ गई जिदा जीवन हंस वर्गा बन गया भी दुध पीना मोती भाव चंगा आहार खाना महार्ज कहते हैं भाई फिर वो मुक्ति प्राप्त कर ला है का द्वार जो गुरु को सचे पातशाह जी ने अज के इतिहास अंदर गुरु रामदास महाराज नेमण किया है कि महापुरुषों की सेवा करो हंकार का त्याग छोड़ो सेवा के दया बड़ा कुछ मिलता है लेकिन इसके हंकार नहीं करना सेवा करनी है मन नियमत साफ रख है